ये देखिए ट्रेन से गन्ने की बुआई करते हुए। ये हमारा ट्रेंचर है और ये हमारा ट्रैक्टर है पावर ट्रैक यूरो 7। आप जितनी गहराई से ट्रेंचर के खूंट निकालेंगे उतना ही अच्छा होगा, उतना ही नीचे से नई मिट्टी निकलेगी, जमाव अच्छा होगा। धन्यवाद सभी दोस्तों को ये सब देखने के लिए। ये हमारा ट्रैक्टर है, ये ट्रैक्टर हमारा वहाँ पर खड़ा है, वो सामने मैसी पावर ट्रैक यूरो 7। धन्यवाद।